आज देखते हैं प्लास्टो यूपीवीसी कॉलम पाइप्स की ताकत और उनके स्क्वायर थ्रेड्स की मजबूती का सबूत। हमने 2 कॉलम पाइप्स को जोड़कर दोनों तरफ 9 टन के कंटेनर्स से खींचा। नतीजा, पाइप्स के जॉइंट्स टस से मस नहीं हुए। प्लास्टो यूपीवीसी कॉलम पाइप्स सबमर्सिबल पंप्स के एक्सट्रीम प्रेशर को हैंडल करने के लिए बनाए गए हैं। इनके स्पेशली डिजाइन्ड स्क्वायर थ्रेड्स देते हैं शानदार ग्रिप, बेजोड़ ताकत और लीक प्रूफ जॉइंट्स। प्लास्टो है तो गारंटी है।